الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد خوشگوار زندگی کے اصول کے اس پروگرام میں ناظرین آپ کا خیر مقدم ہے آج ہم آپ کو زندگی کے خوشگوار گزارنے کے طریقوں میں سے ایک نئے طریقے سے آپ کو آگاہ کریں گے ایک کامیاب زندگی گزارنے کے لیے چند چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے اور سب سے بڑی ضرورت ہوتی ہے مہارتوں اور صلاحیتوں کو بیدار کرنے اور ان کو کام میں لانے کے طریقوں کو سیکھنے کی صلاحیتیں ہمارے اندر ہیں اللہ رب العزت نے کسی کو بھی ناکارہ بنا کر نہیں پیدا کیا ہاتھ پیر دیے ہیں عقل و سمجھ اور دانائی عطا کی ہے دماغ دیا ہے آنکھیں دیے ہیں دیکھنے کے لیے کان دیے ہیں سننے کے لیے اور یہ ہاتھ دیے ہیں پکڑنے اور کام کرنے کے لیے پھر ایک آدمی کامیاب ہو جائے دوسرا آدمی ناکام ہو جائے کیوں اپنی صلاحیتوں کو اگر آپ کام میں لائیں گے آپ یقیناً کامیاب ہوں گے یہ صلاحیتیں جو اللہ رب العزت نے آپ کو دی ہیں یہ صلاحیتیں اگر آپ کے کام آتی ہیں تو آپ دنیا میں شہرت بھی پائیں گے عزت بھی پائیں گے اور دنیا آپ کو سلام کرے گی سب سے پہلی چیز آج کے زمانے میں اگر کسی آدمی کو کامیاب کرتی ہے تو وہ ہے تعلیم تعلیم کے ذریعے ہم دوسرے لوگوں کی مہارتیں تجربات صلاحیتیں جانتے ہیں اور غیر محسوس طریقے سے پہچانتے ہیں تعلیم ہی ہمیں بتاتی ہے کہ کیسے زندہ رہ سکتے ہیں ہم تھوڑی زندگی میں چھوٹی زندگی میں آپ لوگوں کی زندگیوں کے 60, 70, 80, 100 سال کی زندگیوں کے تجربات بہت کم وقت میں معلوم کر لیتے ہیں اور اگر ان پر چلیں ان بنیادوں کو اپنائیں ان اصولوں کو اختیار کریں تو جیسے ان لوگوں نے اپنی زندگیوں کو بہتر بنایا تھا کامیابی سے ہم کنار کیا تھا آپ بھی کر سکتے ہیں محدثین کرام رحمۃ اللہ تعالی علیہم اجمعین کی زندگیوں کا جب ہم مطالعہ کرتے ہیں تو ان کی زندگیوں میں ہم بعض عجیب چیزیں محسوس کرتے ہیں جو دوسرے لوگوں کی زندگیوں میں ہمیں نہیں ملتی ابھی کچھ دن پہلے حضرت عبداللہ ابن مبارک رحمۃ اللہ علیہ کی زندگی کے تعلق سے میں پڑھ رہا تھا بعض لوگ ایک نماز کے بعد ان کو گھیر کر بیٹھ گئے اور کہا کہ حضرت ہم کتنے مشتاق رہتے ہیں آپ سے ملاقات کے دو باتیں ہو جائیں کوئی مسئلہ پوچھ لیں تھوڑی سی ہم کلامی ہمیں نصیب ہو جائے آپ موقع ہی نہیں دیتے نماز پڑھی سلام پھیرا اور نظر ڈالی تو آپ غائب ہیں کیوں ایسا کیوں کرتے اگر آپ بھی یہاں تھوڑی دیر بیٹھا کریں جیسے اور لوگ بیٹھتے ہیں تو بہت سارے لوگوں کو فائدہ ہوگا اس سے آپ سے استفادہ کریں گے مسائل پوچھیں گے اپنی زندگیوں کو بہتر بنانے کی کوشش کریں گے اور لوگ بھی تو ہیں جیسے اور عالم ہیں اور ان سے لوگ فائدہ اٹھاتے ہیں ہم چاہتے ہیں آپ سے بھی فائدہ اٹھائیں حضرت امام نے فرمایا آپ کی خواہش کی میں قدر کرتا ہوں لیکن میں کیا کروں کہ مجھے آپ لوگوں کی صحبت کے مقابلے میں صحابہ کرام تابعین اعظم کی صحبتوں میں زیادہ لطف آتا ہے لوگوں کو بڑا تعجب ہوا کیا فرما رہے ہیں کہاں صحابہ کرام کی صحبتیں ان کو مل رہی ہیں اور کہاں تابعین اعظم کی صحبتیں ان کو مل رہی ہیں ارے بھائی صحابہ کرام کا زمانہ کب کا ختم ہو گیا تابعین کا زمانہ ختم ہو گیا اب کہاں مل رہے ہیں تابعین اور کہاں مل رہے ہیں صحابہ کرام فرمایا نہیں تمہیں نہیں ملتے لیکن مجھے ملتے میں اپنی زندگی کا اکثر وقت ان کے ساتھ بتاتا ہوں ان سے ہم کلام ہوتا ہوں ان سے مسائل پوچھتا ہوں ان سے زندگی کو بہتر بنانے کے اصول سیکھتا ہوں لوگوں کا تعجب اور بڑھ رہا ہے آخر پوچھا کیسے فرمایا ایسے کہ میرے پاس کتابوں کا جو ذخیرہ ہے کتابوں کے ان ذخیروں میں صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کی زندگیاں ان کی بیان کی ہوئی احادیث ان کی زندگیوں کے تجربات ان کے اقوال سب کچھ محفوظ ہے میں ان کتابوں کو پڑھتا ہوں مجھے لگتا ہے میں صحابہ کرام کے دور میں زندگی گزار رہا ہوں میں تابعین اعظم کے حالات کو پڑھتا ہوں ان کی زندگیوں کو پڑھتا ہوں مجھے لگتا ہے کہ میں ان کے زمانے میں زندگی گزار رہا ہوں مجھے اس میں بڑا لطف آتا ہے تمہارے پاس بیٹھوں تو کیا پاؤں گا ایک آدھ مسئلہ ضرور پوچھ سکتے ہیں آپ ایک آدھ بات بھی پوچھ سکتے ہیں لیکن اکثر ہماری مجلسوں کی گفتگو غیبتوں اور چغلیوں میں گزر جاتی ہے
हमारी मेहनतें, हमारी महफिलें गीबतों, चुगलियों, लोगों की बुराइयों में गुजरती हैं, और मैं नहीं चाहता किसी मोमिन भाई का गोश्त खाऊं। इसलिए मैं नमाज़ पढ़ के सीधा अपने घर चला जाता हूं और सहाबा कराम व ताबईन निज़ाम के साथ ज़िंदगी गुजारता हूं। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न मुबारक रहमतुल्लाह अलैह की ज़िंदगी के इस वाक़े से और इस अमल और इस तजर्बे से क्या आपको कोई नसीहत मिलती है? अगर हम चाहें और इस तजर्बे से फ़ायदा उठाना चाहें तो उठा सकते हैं, और इसमें बहुत बड़ा तजर्बा, बहुत बड़ी नसीहत पोशीदा। तो नाज़रीन किराम, तालीम एक बड़ा ज़रिया है अपनी ज़िंदगी को बेहतर काम में लगाने और बेहतर महारतें और सलाहियतें हासिल करने के लिए। एक और ज़रिया है कामयाब ज़िंदगी गुजारने का, खुशगवार ज़िंदगी गुजारने का एक और दूसरा बड़ा ज़रिया है, और वो ज़रिया है बड़े लोगों की सोहबत में बैठना। अक्लमंदों ने, दानिश्वरों ने ये बात पहले भी कही थी, आज भी कह रहे हैं, और इंशाअल्लाह आइंदा भी कहेंगे कि ये बात 100% सही और दुरुस्त साबित हो चुकी है। जैसे लोगों की सोहबत में बैठोगे वैसा ही असर कबूल करोगे। हाल ही ने कहा ना, बद की सोहबत में ना बैठो, बद का है अंजाम बुरा। बद न बने तो बद कहलाएं, बद अच्छा बदनाम बुरा। हमारे उर्दू में मुहावरे के तौर पर कहते हैं ना कि खरबूजे को देखकर खरबूजा रंग लाता है। अगर हम किसी कामयाब आदमी के यहाँ बैठते हैं, उसकी सोहबत उठाते हैं, उसके तजर्बात हासिल करते हैं, तो हमारी ज़िंदगी भी इन तजर्बात से मुस्तफीद होती है। और किसी भी दिन का कोई लम्हा हमारी ज़िंदगी में खुशगवार तब्दीली की एक लहर लेकर आता है। तो हम अच्छी सोहबत इख्तियार करें, बेहतर सोहबतों में बैठें, अच्छे लोगों में, बेहतर लोगों में, कामयाब लोगों में, और इन सोहबतों में बैठकर दो बातें ज़रूर याद रखें। पहली बात, अपने कान खुले रखें, अपना दिल खुला रखें। अगर कोई काम, कोई बात, कोई तजर्बा आपको अच्छा और मुफीद लगे तो कान से सुनकर दिल में उतार लें। दूसरी बात जो ज़रूरी है इन सोहबतों में बैठने के लिए, वो बात है कम बोलना। आप कम बोलेंगे, ज़्यादा सुनेंगे, ये आपके लिए ज़्यादा मुफीद होगा। आपको कोई तजर्बा नहीं है और आप खामखा कुछ बोलेंगे तो लोगों का वक्त ज़ाय करेंगे। लोगों को एक नाकाम आदमी के तजर्बात से कुछ नहीं मिलता, लेकिन एक कामयाब आदमी के तजर्बे से नाकामियों को कामयाबियों में बदलने का रास्ता मिल जाता है। तो अपनी सलाहियतों को काम में लाइए और कामयाब लोगों की सोहबतों में बैठिए। अपनी ज़िंदगी में कितने लोगों ने महज इस बुनियाद पर अपने आप को कामयाबी से हमकिनार किया कि वो अच्छे और बड़े लोगों की सोहबत में बैठते थे। और एक और बात, इस मौजू से बहुत ज़्यादा ताल्लुक़ नहीं रखती, लेकिन बरसबील तस्करा उसको बयान कर देना बहुत ज़रूरी लगता है मुझे। अगर आप किसी बड़े आदमी, अच्छे तजर्बाकार, कामयाब आदमी की सोहबत में बैठेंगे, आपको उससे कुछ ख़ास उनसियत हो जाएगी और उसके मशवरे आपके लिए कामयाबी की ज़मीन बन जाएंगे। अल्लामा अबुल कलाम आज़ाद रहमतुल्लाह अलैह बड़े बाप के बेटे थे। उनके बाप मशहूर साहिब तरीक़त बुज़ुर्ग थे, बड़े लोग उनके मुरीद थे, यहाँ से लेकर अरब ममालिक तक। खिलाफत उस्मानिया का ज़माना था, खिलाफत उस्मानिया में भी उनका बड़ा असर रसूख था। और सिर्फ़ एक बात ज़िक्र करूँ कि जब नहर ज़ुबैदा नाकारा हो गई और हाजियों को उससे पानी मिलना बंद हो गया, जगह जगह वो पट गई, क्योंकि जिस अंदाज से वो बनी हुई है और पट जाना और रुक जाना उसका ऐन मुमकिन था, तो जिस शख्सियत ने उस नहर को दोबारा जारी करने में सबसे बड़ा हिस्सा लिया और अपने असर रसूख से, अपने ताल्लुकात से, अपने मर्तबे से उसको दोबारा जारी करने में जिसने सबसे बड़ा काम किया, वो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के वालिद ग्रामी ही थे। बहरहाल वो एक अलग बात। मौलाना ने अपनी किताब में
जिसको अब्दुर्रज़ाक मलीह आबादी ने लिखा, आज़ाद की कहानी, खुद आज़ाद की ज़ुबानी, इस किताब में लिखते हैं कि बहुत सारे लोग अब्बा के पास आया करते थे। हज़रत अल्लामा अबुल कलाम आज़ाद के वालिद गिरामी का, वो लिखते हैं कि अब्बा के पास बहुत सारे लोग आते थे तावीज़ लेने के लिए, अपनी परेशानियों का तذکرہ करते। कारोबार ख़त्म हो गया, बच्चों का साथ है, गुजारा हो नहीं रहा, बच्चे भूखे मर रहे, तो अब्बा किसी को कोई तरीक़ा बता देते, किसी को किसी के पास भेज देते कि वहाँ से कुछ मिल जाएगा तुम्हें। ये सब कुछ होता और कुछ दिनों के बाद लोग तोहफे तहाइफ लेकर आपके पास आया करते थे। आपने ऐसा बतलाया था, मैंने ऐसा किया और मैं कामयाब हो गया और मेरा काम चल गया और ऐसा हो गया और वैसा हो गया। मतलब आज़ाद लिखते हैं कि उस ज़माने में मुझे ये बात समझ में नहीं आती थी कि ये इनकी दुआ से या इनके इस चीज़ से ये कैसे ऐसा हो जाता, लेकिन बाद में ये बातें समझ में आई। बुज़ुर्गों की दुआओं में असर होता है, ये कोई बात इख्तलाफी नहीं, न इसमें कोई नज़र सानी की गुंजाइश। और बुज़ुर्ग अगर दुआ कर दें और किसी की ज़िंदगी में इनकलाब आ जाए, इसमें भी कोई इख्तलाफ नहीं, ये एक अलग मसला है। लेकिन यहाँ पर जिस बात की तरफ मौलाना तवज्जो दिलाना चाहते हैं, वो बात क्या है? असल में आदमी की अपनी सलाहियतें, महारतें सोई हुई होती हैं, वो नाकामी से दो चार होता है, यकीनी कैफियत बिल्कुल नहीं होती। कोई भी काम करने के लिए खड़ा होता है, पहले से बेइत्मीनानी, बेयकीनी दिल में होती है, हम तो कामयाब होंगे नहीं। जब ये यकीन दिल में है कि हम कामयाब नहीं होंगे, इतने दिन हो गए मेहनत करते हुए कामयाबी नहीं होते, लिहाजा कामयाबी नहीं हो पाता बेचारा, क्योंकि उसमें उतनी मेहनत नहीं करता, उसमें उतना वक्त नहीं देता, और इस तरह मुसलसल उसकी ज़िंदगी नाकामी से दो चार होती रहती है। आज भी सैकड़ों लोग इसी अंदाज की ज़िंदगी गुजार रहे हैं। कितने लोग हैं जो तवाहम परस्ती में गिरफ्तार हो जाते हैं और कहते हैं कि नहीं, किसी ने जादू करा दिया, बंदिश करा दी है, फलाने कुछ टोना टोटका करा दिया है, और इसी से सारी तवज्जो टोने टोटके के असर को दूर करने के लिए जो कुछ भी पैसा होता है वो इस तरह के ठगियों को दे देकर अपना और दिवालिया निकाल लेते हैं। ये एक अलग मसला है कि हाँ जादू का असर हो जाता है, टोने टोटके का कुछ असर होता है नहीं होता है, वो एक अलग मसला है। लेकिन एक ईमान वाला, अल्लाह पर भरोसा और तवक्कुल रखने वाला अगर मेहनत और कोशिश करे, तो क्या टोने टोटके उसका रास्ता रोक सकते? अल्लाह रब्बुल इज्जत किसी को कामयाब करना चाहे उसकी मेहनत के नतीजे में, तो टोने टोटके और जादू उसके रास्ते को रोक लेगा, उसे कामयाबी से पीछे धकेल देगा? नहीं, ऐसा नहीं होता। निकले इस तवाहम परस्ती से, अंधविश्वास से, पूरे यकीन के साथ अल्लाह पर भरोसा करके आगे बढ़ने की कोशिश करें। तो सबक लिखते हैं कि होता क्या है। एक आदमी आया, तांगा चलाता था, मुसलसल नाकाम था। अब्बा ने कहा कि हम तुम्हारे लिए दुआ करेंगे, सुबह निकलो, बिस्मिल्लाह कहकर निकला करो, ऐसा ऐसा किया करो। चंद हफ्तों के बाद वापस आया, कपड़े भी अच्छे थे, चेहरे पर बशाशत थी, खुश था, तोहफे भी लेकर आया, हजरत में कामयाब हो गया आपकी दुआओं के नतीजे में। दुआओं का अपना असर है, लेकिन इसकी मेहनत और इसकी सलाहियतों को दोबारा पटरी पर लाना, उसको हिम्मत और हौसला देना, उसको यकीनी कैफियत से दो चार करना और उसको खड़े करने के लायक बनाना, ये चीज़ है जिसने इसको कामयाब किया। और वो चीज़ हमारे यहाँ नहीं होती, हम उसी में फेल हो जाते हैं। अगर हम अल्लाह पर भरोसा करके, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो नसीहतें हमें की हैं, मेहनत से जीना चुराओ, अल्लाह का नाम लो, ये दुआ पढ़ो, मुसीबत और परेशानी दूर हो जाएगी, करें। लेकिन करने से पहले दिल में वो यकीन होना चाहिए जो इस तरह के काम के लिए ज़रूरी होता है। अगर करें तो हम भी कामयाब हो सकते हैं। तो बड़े लोगों में बैठे हैं, उनकी सोहबतों को उठाएं और उनके तजुर्बात को काम में लाएं और अपनी ज़िंदगियों को कामयाब बनाएं। आज देखिए, हमारे ज़माने में कुछ ज़राए ऐसे हैं जिनसे हम अच्छी चीज़ हासिल कर सकते हैं। रेडियो, टीवी, देखिए जो लोग कामयाबी हासिल करना चाहते हैं, कामयाब ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं, रेडियो सुनते हैं, रेडियो पर सब तरह के प्रोग्राम आते हैं, लेकिन रेडियो के प्रोग्रामों में वो सुनते हैं वो प्रोग्राम जिनमें ज़िंदगी को बेहतर बनाने,
ज़िंदगी को खुशगवार गुजारने के तरीक़े, बड़े लोगों के तजर्बे, उसूल, राहें, कुछ लोग ये सुनते हैं और कुछ लोग हैं जो वाहियात, गाने, नगमे और इधर उधर की चीज़ें सुनते रहते हैं। क्या हासिल होता है इनसे? एक आदमी 24 घंटे मान लीजिए रेडियो अपने कान पे रखे रहता है और गाने सुनता रहता है, ये बताइए उसकी ज़िंदगी में इससे क्या तब्दीली आने वाली है? 24 घंटे उसने गाना सुना, 24 घंटे आदमी रेडियो ना सुने, लेकिन रेडियो में क्या सुने? वो जो भी काम करता है उस काम से मुताल्लिक अगर किसी के तजुर्बात, किसी बड़े आदमी की ज़िंदगी के हालात, कामयाबी के उसूल, सरकार की पॉलिसियाँ, तजारत के नए नए रास्ते, अगर ये चीज़ें रेडियो पे किसी प्रोग्राम में आ रही हैं तो एक घंटे सिर्फ इसको सुनता है। ये एक घंटे का सुनना उसके लिए हज़ार दर्जा मुफीद है उस 24 घंटे गाने सुनने से, उससे कोई फ़ायदा उसको होने वाले नहीं। ऐसे ही टीवी का मामला, टीवी पे हम दिन भर फिल्में देखें, टीवी पे हम दिन भर सीरियल देखें, सास बहू के झगड़े, इश्क आशिकी की दास्तानें, मोहब्बत के किरदार, कार्टून, ये बताइए आपकी ज़िंदगी में इससे क्या मिलने वाला है, क्या हासिल होगा इससे आपको? इसके बजाय अगर आप ऐसे प्रोग्राम सुने जो प्रोग्राम आपको कुछ दे कर जाए, तजर्बा, किसी बड़े आदमी की ज़िंदगी के हालात, वाक़यात, अगर आप इस तरह के प्रोग्राम देखते हैं तो यकीनन आपकी ज़िंदगी में बेहतर तब्दीली आएगी, आप भी उसी नहज पर सोचना शुरू करेंगे। तो ये टीवी के प्रोग्राम आपकी ज़िंदगी में खुशगवार तब्दीली ला सकते हैं, और नाइश को आशिकी की दास्तानें, फिल्में और वाहियात मोहब्बत के सीरियल या सास बहू के झगड़े, मक्कारियों और अय्यारियों के मनाजिर अगर आप देखेंगे तो उससे आपको मिलेगा। आप क्या कर रहे हैं? आप अपने वक्त को मुफीद बनाइए। अगर आप कामयाब होना चाहते हैं, खुशगवार ज़िंदगी गुजारने का अगर आपके दिल में दाइया है, आप चाहते हैं मैं भी खुशगवार ज़िंदगी गुजारूं, मैं भी कामयाब ज़िंदगी गुजारूं, तो वो चीज़ें अपनाइए जिससे खुशगवार ज़िंदगी गुजारने की सलाहियत आपके अंदर पैदा हो। वो चीज़ें अपनाइए, उन रास्तों पर चलिए, अपने रब से रابطہ कायम कीजिए, आप देखेंगे कि आपकी ज़िंदगी बेहतर गुजरेगी। कुछ ही दिनों में आपकी ज़िंदगी में इनकलाब आएगा और आप बेहतर तजर्बात से बेहतर ज़िंदगी हासिल कर सकेंगे। अखलाक को बेहतर बनाइए, बुज़ुर्गों की सोहबत में बैठिए, अच्छे लोगों की सोहबत इख्तियार कीजिए। टीवी प्रोग्राम अगर देखते हैं तो बामकसद प्रोग्राम देखिए, रेडियो सुनते हैं तो बामकसद प्रोग्राम सुनिए, कोई किताब पढ़ते हैं तो बामकसद किताब पढ़िए, इस तरह आपकी ज़िंदगी बेहतर और अच्छी गुजरेगी। फिर मिलेंगे इंशाल्लाह अगले एपिसोड के साथ, एक नए उसूल के साथ, खुशगवार ज़िंदगी गुजारने की चाहत में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।